नमस्कार दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, इस समय की सबसे बड़ी खबर है लिपिक ग्रेड सेकंड ऑनलाइन जो परीक्षा के संबंध में टाइपिंग के संबंधित जो अभिलेख है वो RSMSSB ने जारी कर दिया है कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने जो अभी जारी किया है आदेश वो इस प्रकार से कि ऑनलाइन लिपिक ग्रेड सेकंड परीक्षा 2018 के द्वितीय चरण की टाइपिंग टेस्ट परीक्षा हेतु आयोग द्वारा कंप्यूटर उपलब्ध कराए जाने के एवज में कंप्यूटर शुल्क 200 रुपये आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध होने पर लिपिक ग्रेड सेकंड परीक्षा के अंतर्गत उपलब्ध लिंक का चयन कर ऑनलाइन जमा करावे एवं अभ्यर्थी स्वयं सेवा विभाग प्राथमिकता क्रम को भरना सुनिश्चित करें एवं अभ्यर्थी के लिए अन्य अनुदेश निम्न अनुसार है। जो आदेश दिए हैं अभी टाइपिंग के लिए वो क्या आदेश देखिए। अभ्यर्थी गति गति परीक्षा दक्षता परीक्षण परीक्षा के लिए निर्धारित समय सारणी के अनुसार 1 घंटे पूर्व परीक्षा स्थल पर उपस्थित देवें ताकि परीक्षा से पूर्व परीक्षा संबंधित ब्रीफिंग दी जा सके और जिज्ञासाओं का समाधान किया जा सके। इसके लिए परीक्षा कक्ष में जाने से पूर्व निर्धारित ब्रीफिंग कक्ष में उपस्थित हों। यदि ब्रीफिंग कक्ष में स्थान का अभाव है तो आप निर्धारित स्थान पर बैठकर प्रतीक्षा करें। आशा है आपने ऑनलाइन परीक्षा के संबंध में आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध मॉक टेस्ट को देख लिया होगा, उसकी प्रक्रिया को समझ लेना होगा। यदि फिर भी इस किसी बिंदु पर आपको अस्पष्टता है तो ब्रीफिंग के समय आप समाधान कर लें। यदि आपको मॉक टेस्ट से पहले नहीं देखा है तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है और आप ब्रीफिंग में इस प्रक्रिया को समझ लेना। परीक्षा कक्ष में भी किसी समय कोई दिक्कत आने पर समाधान के लिए समुचित कार्मिक उपलब्ध रहेंगे। आगे 4 नंबर जो पॉइंट दिया है RSMSSB ने वो दिया है लिपिक ग्रेड सेकेंड प्रथम फेज परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को द्वितीय चरण में कंप्यूटर पर प्रायोगिक परीक्षा हेतु उपस्थित होना होगा। ये परीक्षा कंप्यूटर पर ऑनलाइन ली जाएगी जिसमें प्रश्न पत्र ऑनलाइन उपलब्ध होंगे। प्रायोगिक परीक्षा के अंतर्गत प्रश्न पत्र 4 भाग में होंगे। वो कौन कौन से भाग है देखिए दोस्तों। हिंदी की जो 1 नंबर है हिंदी गति परीक्षण 10 मिनट का होगा, 25 अंक का है और इसमें 9 नंबर लाने अनिवार्य है। और दूसरा जो होगा अंग्रेजी का उसमें 10 मिनट 25 अंक का होगा, इसमें 9 नंबर लाने अनिवार्य न्यूनतम। और हिंदी का है वो भी 10 मिनट 25 अंक 9 नंबर लाने अनिवार्य है। और चौथा जो है वो अंग्रेजी दक्षता का परीक्षण होगा, उसमें 9 नंबर लाने अनिवार्य है। ये देख लीजिए, ये प्रक्रिया आप नोट कर सकते हैं, ये रहेगा वहाँ पर। आगे चलिए देखते हैं। परीक्षा से संबंध में सामान्य नियम प्रश्न पत्र के अनुरूप परीक्षा की प्रक्रिया मूल्यांकन संबंधित दंड मानदंड अभ्यर्थियों के लिए दिशा निर्देश निम्न अनुसार है। तो ये आप देख सकते हैं ये कौन कौन से दिशा निर्देश हैं। 500 शब्द लिखने हैं आपको अंग्रेजी में और 400 हैं वो लिखने हैं आपको हिंदी में। और अंग्रेजी में प्रत्येक सही 100 शब्दों पर 5 अंक निर्धारित है और प्रत्येक 80 पर 5 अंक निर्धारित है। ये त्रुटियां ये जो दे रखे हैं ये आप देख सकते हैं। और पूरी डिटेल ये हिंदी कीवर्ड है, इस कीवर्ड पर देवली जो 10 का जो फॉन्ट है उसका प्रयोग किया जाएगा। इसके साथ ये देख लीजिए क्या आदेश हैं। और आप इस RSSMB जो है इसकी वेबसाइट है उस पर आप ये आप PDF फाइल डाउनलोड करके पूरी सूचना देख सकते हैं। ये सॉफ्टवेयर के अनुसार इस प्रकार से ये देखिए, ये बाकायदा ये मॉक टेस्ट किस प्रकार से दिया जाएगा, क्या करना है आपको, कैसे खुलेगा, ये पूरा डाटा दिया हुआ है। आप विजिट करें। ये देखिए परीक्षा खत्म होने तक के सारे निर्देश इसमें दिए हुए हैं। आपको यदि न्यूज़ अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस पे फर्स्ट ग्रेड RPSC और सेकंड ग्रेड RPSC जो हिंदी के अभ्यर्थी जो तैयारी करें उसका कंप्लीट सिलेबस 11-12 का सिलेबस और हिंदी साहित्य अनिवार्य का सारा सिलेबस अवेलेबल है। आप हमारे चैनल को लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जी के हिंदी विष्णु खोड़ा।